एक छोटी सी बिल्ली थी जिसका नाम मीठी था। वो बहुत भूखी थी, लेकिन आसपास कहीं खाना नहीं मिल रहा था। मीठी इधर उधर घूमती रही, पेट में चूहे कूद रहे थे। सड़क किनारे कुछ लोग बैठे थे और जब मीठी ने म्याऊं करके खाने की गुहार लगाई तो लोग उस पर हंसने लगे। मीठी उदास होकर सड़क किनारे बैठी ही थी कि तभी सामने से चॉकलेट से भरा एक ट्रक आता है। ट्रक की खिड़की खुली थी और उसमें से चॉकलेट की खुशबू आ रही थी। मीठी फुर्ती से ट्रक में कूद जाती है और ढेर सारी चॉकलेट खाने लगती है। जैसे जैसे मीठी चॉकलेट खाती जाती है वैसे वैसे उसका आकार बढ़ता जाता है और कुछ ही मिनटों में वह एक विशालकाय बिल्ली बन जाती है। अब मीठी पूरे शहर में उछलने लगती है। वो इमारतों से टकराती है, गाड़ियों को चॉकलेट समझकर सूंघने लगती है। लोग डर के मारे चीखते हुए भागने लगते हैं। तभी पुलिस आती है, एक बड़ा सा चॉकलेट पकड़कर मीठी को फुसलाती है और एक हेलीकॉप्टर में बैठाकर उसे किसी गुप्त पहाड़ी इलाके में ले जाती है।